भोलेनाथ को ये बात बताता हूँ कि मैंने काम पर विजय प्राप्त की है। नारायण। कहो नारद, आज अचानक कैलाश पर कैसे आना हुआ? प्रभु भूत भगवान को ऋषि नारद का प्रणाम स्वीकार हो। चिरंजीवी हो। हे नारद, कहो कैसी खुशी तुम्हारे चेहरे पर झलक रही है, हमें विस्तार पूर्वक बताओ। हे प्रभु, आप तो सब जानते हैं, परंतु नारद के मुख से सुनना चाहते हैं तो सुने। या तो आपने काम पर विजय प्राप्त की थी या फिर आज मैंने काम पर विजय प्राप्त की है। प्रभु, मैंने काम पर विजय प्राप्त की है। वाह नारद वाह, आपने काम पर विजय प्राप्त कर लिया है। हाँ प्रभु, मैंने काम पर विजय प्राप्त कर लिया है। नारायण। हे नारद, यह बात मुझसे तो कह दिया, लेकिन अपने पिता ब्रह्मा से मत कहना। ठीक है प्रभु। अच्छा, तो अब हम चलते हैं, हमें जाने की आज्ञा दे। नारायण। श्रीमन नारायण। मन नहीं भाए, तब भगवान शंकर जी के वचनों से आहत हुए। उनको लगा कि मेरा कामदेव पर विजय प्राप्त करना ये शंकर जी को अच्छा नहीं लगा, इसलिए मना कर रहे हैं कि तुम अपने पिताजी से मत बताना। तो मैं सीधे ब्रह्मा जी के पास चलता हूँ और उनसे चल के सारी बातें बताता हूँ। मित्रों, देखिए ब्रह्मा जी विराजमान रहते हैं। उनसे मत कहना, कोई कहता है उनसे मत कहना। बड़ा इतनी बड़ी चीज मैं कैसे किसी से न कहूँ। नारायण। अरे कबार करत बड़ा बीना, अनावत हरि गुण गान प्रवीण। पिताश्री को नारद का प्रणाम स्वीकार हो। कहो पुत्र नारद, कैसे आना हुआ? हे पिताजी, मैं इधर से गुजर रहा था, सोचा कि मुलाकात कर लूं। हे पिताजी, बड़ी खुशी की बात है, आज मैंने अपने
लेकिन यह खबर भगवान विष्णु से मत कहना, मत कहना। ठीक है पिताजी, अब मैं चलता हूँ, मेरा प्रणाम स्वीकार करो। नारायण नारायण श्रीमन नारायण नारायण। साथियों, आप लोगों के मनोरंजन के लिए एक छोटा सा गीत होगा, उसके बाद निरंतर हमारा कार्यक्रम चलता रहेगा। अरे हिम्मत